जी हाँ दोस्तों, पहले देखिए कि कैसे ये आर्मी मैन से बड़ी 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 मिसाइल को अपने कंधे पे लेकर चल रहा है। अभी फायर होने वाला है, अभी फायर हो जाएगा, अभी फायर करेगा ये। अपने इंडियन आर्मी के लिए एक लाइक। अभी फायर होने वाला है। फौजी के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। अभी फायर होने वाला, बहुत खतरनाक। अभी फायर होगा, देख लो सब।